रेलवे बोर्ड के एक अधिकारी ने बताया कि शनिवार को सुबह 2:30 बजे उत्तर प्रदेश के कानपुर और भीमसेन स्टेशन के बीच साबरमती एक्सप्रेस पैसेंजर ट्रेन के कम से कम 20 डब्बे पटरी से उतर गए। अधिकारी ने कहा, अभी तक किसी के घायल होने की खबर नहीं आई है। उन्होंने कहा, लोको पायलट ने बताया कि इंजन के कोटल गार्ड पर कोई पत्थर गिर गया, जिसकी वजह से वह क्षतिग्रस्त हो गए और मुड़ गए। रेलवे के अनुसार पटरी के उतरने के कारण 7 घंटे रद्द कर दी गई है और 3 का मार्ग बदल दिया गया है। उत्तर मध्य रेलवे जोन के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी CPRO शशिकांत त्रिपाठी ने बताया कि दुर्घटना स्थल से कानपुर रेलवे स्टेशन तक यात्रियों को ले जाने के लिए बस का व्यवस्था भी की गई है। आप लोग भी वायरल वीडियो देखिए और कमेंट्स करके बताइए हमें अपने विचार।